अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है सब आप खैरियत से होंगे। मेरे पास ये दो ऑस्ट्रेलियन के पेट्स हैं। इनके अलावा दो और भी हैं, वो ब्रीडेड हैं, वो उनको मैंने नीचे रखा हुआ है। हमारे इन पेयर के साथ रात को एक हुआ हादसा। वो हमारी मिस्टेक्स थी, बजाय इसके कि हम इनको किसी ऊंची वाली जगह पर रखते, हमने इन्हें नीचे वाली जगह पर रखा, जिस वजह से रात को इसके ऊपर बिल्ली ने हमला कर दिया। बिल्ली का हमला, शुक्र ये है कि इनकी जान बच गई, हालांकि उन्होंने बहुत कोशिश की है। कहीं बिल्ली ने इसके पाँव को जो है वो ज़ख़म हो गया हुआ है, आप देख सकते हैं। ये बहुत हैंड टेम था, हमारे हाथ पे बैठता था, बहुत ही लविंग था, बहुत ही प्यारा। और दूसरा भी अभी तक घबराया हुआ है, वो आपको डोली में देख सकते हैं। ये बहुत ही प्यारे हैं, इनको देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और ये हैंड टेम ये मेरे हाथ पे बैठता रहा है। अभी मैं आपको दोबारा दिखा रहा हूँ। इसका पाँव जो है ज़ख्मी है फ़िलहाल, ये उस तरह से मूव नहीं कर सकता। ये आप देख सकते हैं, इसके पाँव में बहुत शदीद दर्द है। अब इसकी ट्रीटमेंट चल रही है। रात को हमें बिल्कुल भी पता नहीं चला। जब भी आप अपने पेट्स जो हैं उनको कोशिश किया करें कि ऊंची जगह पर रखा करें, ताकि ये जो इनके ऊपर कोई जानवर या ऐसा परिंदा हमला ना कर सके। बहुत बेचारा बहुत परेशान है, आप सुबह से देख सकते हैं इसकी कैसी है तबीयत। इसका पाँव उस तरफ वाला बिल्कुल जो है वो काम नहीं कर रहा। ये बहुत बहुत प्यारा पेट है। ये आप समझ लें कि जब हाथ में बिठाते हैं, इतना खूबसूरत, इतना ब्यूटीफुल है। भी अभी इतना बड़ा नहीं है, जो बहुत छोटा ही। दूसरा जो है वो भी बहुत, अभी इसको हम डिस्टर्ब नहीं कर रहे, क्योंकि रात से इनके ऊपर बहुत शदीद हमला हुआ है और ये भी डिसार्ड हुए हुए, इनका जो है बेचारे परेशान है। तो आपको कुछ दिनों बाद मैं दूसरा जो अपना पेड़ है वो भी दिखाऊँगा। ये भी छोटा पिंजरे में, इनको छोटे पिंजरे में रखा हुआ है, घर के अंदर रखा हुआ है, ताकि ये जो डर गए हैं वो उनका डर और खौफ ख़त्म हो। जब भी अपने परिंदे रखें, इनको कोशिश किया करें ज़मीन से ऊंची जगह पर रखें, ताकि बिल्ली जो है वो इन पर हमला ना कर सके। क्योंकि बिल्ली इन जालियों में से भी अपना पंजा घुसा के वो किसी न किसी तरीके से इनके परों खींच के इनको ज़ख्मी कर सकती है, इनको मार सकती है। तो ये अभी सुबह से इनकी हालत बहुत ख़राब थी, अब आहिस्ता आहिस्ता जो है बेहतर होते जा रहे हैं। इसके अलावा मेरे पास बड़ा केज है, वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। वो बहुत बड़ा केज है, उसकी भी मैं सेटिंग करवा रहा हूँ। वो अभी नज़र नहीं आएगा यहाँ से, क्योंकि अंधेरा है। वो दूसरा उस तरफ आप देख सकते हैं, सीढ़ियों के नीचे भी मेरे पास बहुत बड़ी जगह है। अभी उनकी जगह मैं बना रहा हूँ, आहिस्ता आहिस्ता इनको भी वहाँ पे मैं शिफ्ट करूँगा। शिफ्ट करने के बाद जो है ये वहाँ पे खुश रहेंगे, दूसरे पेयर के साथ रहेंगे। अभी चलें, इनकी ट्रीटमेंट भी चल रही है। ये आज बहुत परेशान है। इसका पाँव आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें इसके पाँव की हालत, ये बहुत ही डिसार्ड हुआ है, बहुत परेशान है। आप सब इसके लिए दुआ करें, इसका पाँव ठीक हो। और इसको फिर जब ये सेट हो जाएंगे, इनको मैं बड़े पिंजरे में शिफ्ट कर दूंगा। वहाँ पे ये बहुत खुश होंगे, वहाँ पे उड़ेंगे भी, इधर उधर भी जाएंगे। बहरहाल ये हमारे बगैर रहता नहीं है, ये हैंड टाइम है, ये बहुत ही प्यारा है। इसको आप अब ये इसकी हमारे साथ आदत हो गई। इसको अगर छोड़ता भी हूँ ना उनके साथ, ये फिर भी जो है हमारे बगैर रह नहीं सकता। ये बहुत अच्छा बच्चा था, समझ लें। बस इसकी जो है बेड ला के आई थी, इसको ला के शुक्र है इसको कुछ हुआ नहीं है, बच गया। अभी यहाँ से आगे हम कोशिश करेंगे ये बच जाएगा। अंदर वाला ही बहुत प्यारा है, वो बाहर आ नहीं रहा, क्योंकि उसको भी काफ़ी प्रॉब्लम हुई है। ये देखें, और अभी लाइट मैंने लगा दी, ये देखें, ये देखें, ये बहुत प्यारा है। ये मैं आपको दिन की रोशनी में भी दिखाऊंगा। ये बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा पैरट है ये वाला भी। मैं आपको ये सारे दिखाऊंगा, और बाकी भी जो मेरे पैरट्स हैं वो भी आपको मैं साथ साथ दिखाता रहूँगा। मेरे पास जो मुर्गे हैं अमरोहा ब्रीड के हैं वो भी हैं, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। उनके चूज़े, उनकी नस्ल, कहाँ कहाँ से वो आते हैं और वो किस तरह के होते हैं, उनकी सारी चीज़ें आपको मैं 1 to 1 दिखाऊंगा। मेरे पास और भी हैं, लव बर्ड भी हैं, वो भी आपको दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप। बहरहाल अभी हम इन तोतों ने हमें बहुत जो है परेशान किया हुआ है, इनको लेके हम बहुत परेशान हैं। इनके लिए दुआ करें, जल्द से जल्द ठीक हो जाए। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें, ताकि हमारी वीडियोस आप तक पहुंची रहें। अभी तो हमारी शुरुआत है, आपको हम मज़ीद बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाएंगे। मेरे पास बहुत सारे परिंदे हैं, और सबसे बड़ी बात है कि मैं आपको परिंदों के साथ साथ केयरिंग बताऊँगा कि परिंदे किस तरह बचते हैं। ये तो मैं घर पर नहीं था, जिस वजह से ये हादसा रोनुमा हुआ है।